निकृयोंकार सतनाम कर्ता पुरख निर्भो निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। सिमर नाम जीवा तन मन होए निहाला चरण कमल तेरे तुए पीवा मेरे सतगुर दीन दयाला चरण कमल तेरे तुए पीवा मेरे सतगुर दीन दयाला सिमर नाम जीवा तन मन होए निहाला चरण कमल तेरे तुए पीवा मेरे सतगुर दीन दयाला चरण कमल तेरे तुए पीवा मेरे सतगुर दीन
राखे सिमर नाम जीवा तन मन हो निहाला चरण कमल तेरे तुए तुए पिवा मेरे सतगुरु दीन दयाला चरण कमल तेरे तुए तुए पिवा मेरे सतगुरु दीन
चेरे ए विनती
प्रभु मेरे सुन प्रभु मेरे सुन प्रभु मेरे दे नाम अपने तेरे ए विनती सुन प्रभु मेरे ए विनती सुन प्रभु अगम अगोचरा तेरा अंत ना पाया अगम अगोचरा तेरा अंत ना पाया अगम Oh,
ਤਾਂ ਵੇਖੇ ਸਭ ਤੂੰ ਹੈ ਆਖੇ ਤਾਂ ਵੇਖੇ ਸਭ ਤੂੰ ਹੈ ਜਿਨ ਜਗਤ ਉਪਾਇਆ ਜਿਨ I'm
सब दाइयां देरियां
ਦਾ ਆਸਰਾ ਲਿਆ ਇੱਕ ਦੀ ਓਟ ਲਈ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਆਸਰੇ ਪਾਲਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਦ੍ਰੌਪਦੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਅਖੀਰਲਾ ਚੀਰ ਰਹਿ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਭਰੀ ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਨਗਨ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਕਾਗਰ ਚਿੱਤ ਹੋ ਕੇ ਭਗਵਾਨ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ, ਬਈ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਲੱਜਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੰਦੂਏ ਨੇ ਜਦੋਂ ਹਾਥੀ ਨੂੰ ਪਕੜ ਲਿਆ, ਡੂੰਘੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਡਬਾਉਂਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਹਾਥੀ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਬਈ ਹੁਣ ਕੇਵਲ ਸੂੰਢ ਹੀ ਬਾਹਰ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਡੁੱਬ ਚੁੱਕਾ ਹਾਂ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਭਗਵਾਨ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਕਿ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਫਿਰ ਆਪ ਆ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ। ਮਹਾਭਾਰਤ ਦੇ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ 18 ਖੂਨੀਆਂ ਗਰਕ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਇਤਨਾ ਭਾਰੀ ਯੁੱਧ ਹੋਇਆ। ਪਰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਜਾਨਵਰ ਹੈ, ਪੰਛੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਤਟੀਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਉਸਨੇ ਅੰਡੇ ਦੇ ਰੱਖੇ ਸੀ। ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ, ਹੇ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਹੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਹੇ ਭਗਵਾਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲੜਨ ਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਨੋਰਥ ਹੋਵੇਗਾ, ਕੋਈ ਹਾਨ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲਾਭ ਹੋਵੇਗਾ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ? ਜੇ ਤੂੰ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਅੰਡੇ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਮੇਰੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਇਤਨਾ ਲੰਬਾ ਘਮਸਾਨ ਯੁੱਧ ਹੋਇਆ, 18 ਖੂਨੀਆਂ ਗਰਕ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਸਭ ਕੁਛ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਭਗਵਾਨ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਰਾਧਿਕਾ ਨੂੰ, ਬਈ ਆ ਤੈਨੂੰ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੇ ਚੋਜ ਵਿਖਾਵਾਂ। ਉਹ ਇਤਨੇ ਗਮਸਾਨ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਆ ਇੱਕ ਨਿੱਕੇ ਜੇ ਪੰਛੀ ਨੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅੱਗੇ, ਆ ਵੇਖ ਕਿਵੇਂ ਉਸਨੇ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇਤਨੀ ਭਾਰੀ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ, ਲੜਾਈ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਤਟੀਰੀ ਨੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਹਾਥੀ ਦੇ ਗਲ ਤੋਂ ਇੱਕ ਟੱਲ ਟੁੱਟਿਆ ਜਿਹੜਾ ਅੰਡਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਪਿਆ। ਤੇ ਭਗਵਾਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਰਾਧਿਕਾ ਨੂੰ ਵਿਖਾਉਣ ਲਈ। ਉਹ ਟੱਲ ਜਦੋਂ ਚੁਕਾਇਆ ਨਾ ਤੇ ਤੱਲੇ ਤਟੀਰੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਤੁਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਇਤਨੇ ਘਮਸਾਨ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੋਰ ਕੋਈ ਆਸਰਾ ਨਹੀਂ ਤੱਕਿਆ, ਇੱਕ ਆਸਰਾ ਤੱਕਿਆ। ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਅਨੇਕਾਂ ਮਿਸਾਲਾਂ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਆਸਰਾ ਲਿਆ। ਏਕ ਉਪਰ ਜਿਸ ਜਨ ਕੀ ਆਸਾ, ਤਿਸ ਕੀ ਕਟੀਐ ਜਮ ਕੀ ਫਾਸਾ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹਦੀ ਇੱਕ ਉਪਰ ਆਸ ਹੈ, ਇਕਾਦ ਹੈ, ਸ਼ਰਧਾ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦਾ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਭਟਕਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਭਟਕਦਾ, ਬਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਧਰੋਂ ਸ਼ਿਕਾਰ ਨਿਕਲ ਆਉਣਾ, ਕਈ ਮਨੁੱਖ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭੱਜੇ ਫਿਰਦੇ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ। ਆਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫਿਰ ਕੋਈ ਢੋਈ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਦਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਲਈ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ, ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਧਾਰਨਾ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਪੜਾਇਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਇੱਕ ਤੱਕਿਆ ਭਰੋਸਾ ਤੇਰੇ ਚਰਨਾਂ ਦਾ, ਹੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਹੇ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਇਹ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਭਰੋਸਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਭਰੋਸਾ ਹੈ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਤੂੰ ਹੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਤੱਕਿਆ ਭਰੋਸਾ ਤੇਰੇ ਚਰਨਾਂ ਦਾ, ਹੋਰ ਸਭੇ ਡਾਈਆਂ ਢੇਰੀਆਂ। ਇੱਕ ਤੱਕਿਆ ਭਰੋਸਾ ਤੇਰੇ ਚਰਨਾਂ ਦਾ, ਹੋਰ ਸਭੇ ਡਾਈਆਂ ਢੇਰੀਆਂ। ਗਰਭਵਤੀ ਮਿਰਗਨੀ ਜਿਹਦਾ ਬੱਚਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ,
जंगल बियाबान विच आराम नाल सुती हुई है ते पापी फंदक ने आके एक पासे शिकारी कुत्ता खलार देता, दूजे पासे जाल ला देता, तीजे पासे अग बाल दिती ते चौथे पासे आप तलवार लैके खलो गया। ते जदों अग दा शेक लगिया तां ए हिरनी ने नेत्र खोले, जदों चारे पासे रुके हुए वेखे तां नेत्रां तो जल आ गया ते अपनी बूथी नूं उच्चा करके उस परमेश्वर अगे अरदास कीती, रब जी संकट काट मुरारी, हे मेरे प्रभु जी मेरा संकट कटो, प्रभु जी संकट काट मुरारी, क्योंकि संकट में एक संकट उपजो, अर्ज करे मृगनारी। एक ता संकट है भाई मेरे बच्चा होने वाला, ते दूसरा पापी फंदक ने चारे ही रस्ते रोक ले हन। एक और लै बावर गाजियो, एक और अग जारी, एक और लै स्वान खलारियो, एक और फंदकारी, ए चारे पासे मेरे पापी ने रोक ले हन। तेरे बिना हुन कोई मेरी रक्षा नहीं कर सकदा। धन गुरु अर्जन देव पातशाह जी ने बाणी विच भी संस्कृत दे श्लोक आउंदे हन, उदे विच भी ए व्याख्या लिखी है कि जिवें हरनी दी रक्षा कीती परमेश्वर ने, कोई भी भाई श्रद्धा दे नाल अपने मालक अगे अरदास करदा है, गुरु उसकी रक्षा करदा है। तां इतिहास विच लिखिया है कि एक पासे निरंकार ने ऐसा कौतक रचिया कि हवा इधर दी सी पर इधर दी हो गई, जिधर अग बल रही सी हवा बदलन करके जिधर जाल ला रखिया सी ना पापी फंदक ने, वो अग उस जाल नू लग गई, वो रस्ता साफ हो गया। एक पासे एक खरगोश निकलिया ते शिकारी कुत्ता उदे मगर दौड़ गया, दूसरा रस्ता भी खुल गया। तीसरे पासे ओ अग जो बाली सी ओ भी बुझ गई, ते चौथे पासे पापी फंदक जिहड़ा किरपान लैके खड़ोता सी उथों ही नेड़ियों ही खड्ड दे विचों एक सप निकलिया, उसने डंग मारिया, ओ उथे ही तह ढेरी हो गया, मिट्टी हो गया। ते फिर हुण चारे पासे खुले वेख के हरनी उसका शुकराना कर रही है मालक दा, के उल्टी पवन बावर को जा रहे हो, सुआन चलियो शिकारी, एक ओर लै फनियस निकसो उस दस्यो फंदकारी, नाचन कूदन हरनी लागी, प्रभु जी कृपा भई है तुम्हारी। सच्चे दिलों जिन्हां ने अरदास कीती अपने गुरु अगे किवें ओ रक्षा करदा है, इसलिए भाई उसका आसरा जिन्हां ने लिया सारियां टेरियां ढा दित्तियां हन, गुरु उन्हां दी लोक विच भी ते परलोक विच भी आप सहायता करदा है। एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा, होर सबे ढाइयां डेरियां, एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा, होर सबे ढाइयां डेरियां, सदा तेरे घर दी ही चाकरी, घर दी ही चाकरी, उस्तत तेरे कर दे रही ये दिन अते रात जी, दिन अते रात जी, अपने घर दे बना लो गोले, और सबे ताइयां डेरियां, एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा, होर सबे दाइयां डेरियां, एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा, होर सबे दाइयां डेरियां, एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा, होर सबे दाइयां डेरियां।
तेरिया बख्शाने वड़ियां जो कुछ हां असी सब तेरिया ने बख्शां साडी झोली निक्की तेरिया बख्शाने वड़ियां जो कुछ हां असी सब तेरिया ने बख्शां तेरे दर्शन करा दिन राती और सफेदाया डेरिया एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा और सफेदाया डेरिया घोली वन्या दाता तेरे नाम तो जीवन मुक्त हो जावा मैं भी इस जहान तो तेरे गुण गावा दिन राती और सबेलाया देरिया एक तकिया भरोसा तेरे जरना दा और सफेदाया डेरिया एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा और सफेदाया डेरिया एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा और सफेदाया डेरिया राजन तेरे घर कोई औलाद लिखी तो नहीं पर एक जतन है जे कर सकता है हो सकता है तेरे घर कोई बूटा लग जावे ब्राह्मण का पुत्र होवे अपनी खुशी दे नाल जे देवता नू बलिदान दे देवे अपना ता हो सकता है तेरे घर पुत्र दी दात आ जावे उच्चारण करो श्री राजे ने शहर विच डंडोरा फिराया के कोई ब्राह्मण अपना पुत्र वेच देवे मुंह मंगिया मुल देवांगा पर शर्त यह है कि वो अपना बलिदान खुशी नाल देवे एक ब्राह्मण दे चार पुत्र सन तीन ता अपने कार विहार ते जाया करदे सी ते जिहड़ा सब तो छोटा सी ना ओ सत संगत विच जाया करदा सी महापुरखां दी संगत करनी सेवा करनी जल भर के लियाउणा झाड़ू देना गुरु कीआं संगतां दे जूठे बर्तन मांजदे घर वालिया ने उदा नाम भी वेलड़ रखे होया सी भाई ये नकारा है कोई कम नहीं करता ते ब्राह्मण ने मन विच सोचिया भाई इनू वेच देंदे हां एक ता ए साडे मगरों लह जाएगा नाले मुंह मंगिया इनाम मिलेगा ते घर दी गरीबी भी दूर हो जाएगी उच्चारण करो श्री राजे ने इस ब्राह्मण नू मुंह मंगिया मुल दे के ए बच्चा खरीद लिया ते राजा इस बच्चे नू पुछदा है क्यों भाई तू अपनी खुशी नाल बलिदान देवेगा ना देवता नू महाराज जदों तुसी मुल ही खरीद लिया ते फिर जिवें मर्जी है वरतो जदों मुल ही बिक गया कोई इस बच्चे ने गुरु की बाणी दा कीर्तन सरवन कीता सी महापुरखां दे प्रवचन सरवन कीते सन
के जोर ना जीवन मरन ना जोर, कोई अपने जोर नाल मर नहीं सकता, कोई अपने जोर नाल जी नहीं सकता। ए मारे राखे एको आप, मानस के किश नहीं हा। ए जमना मरना रोजी, महापुर क्या कर दे सन, ए तीन काम निरंकार ने अपने हाथ विच रखे हन। उचारण करो श्री। ए ब्राह्मण दा छोटा बच्चा जो सत संगत विच जाया करदा सी, कहन लगा राजन मैं खुशी नाल बलिदान देवांगा, जे मेरे बलिदान दे नाल तेरे घर बूटा लगदा है तां मैं हस हस के कुर्बानियां देवांगा। बड़ियां खातरां होन लगियां, सेवा होन लगी। ओ दिन नेड़े आ गया जदों देवता नूं बलिदान देना सी। ता राजे ने इस बच्चे नूं किया, भाई कोई तेरी ख्वाहिश है तां ओ दस, असी पूरी कर सकीए। ता ए बच्चा कहन लगा, जी होर तां कोई ख्वाहिश नहीं, मैं चाहुंदा हां नदी किनारे इशनान करके अपने परमेश्वर नूं याद कर लवां, जांदी वेदी अपने मालिक नूं याद कर लवां। चंगा भाई, जिवें तेरी इच्छा है। एहलकार भी खड़े हन, राजा भी खड़ा है। नदी किनारे इस बच्चे ने इशनान कीता, आके चौकड़ा मार के महापुरखां दे दसे अनुसार उस परमेश्वर दा चिंतन कीता, नितनेम करके जदों उठिया तां इसने मिट्टी दियां चार तेरियां बना लईयां, मिट्टी दियां चार तेरियां बना लईयां। पता नहीं की इसके मन विच ख्याल आया, पहले एक ढेरी ढा दिती, फिर दूसरी ढेरी ढा दिती, फिर तीसरी ढेरी ढा दिती, ते चौथी ढेरी रहन दिती, ते उसनू मथा टेकिया, नमस्कार कीती, उसकी परिक्रमा कीती। राजा हैरान हो गया, भई बच्चा है, जे बनाईया सन मिट्टी दियां ढेरियां तां सारियां ढा देगा, पर इस एक रहन क्यों दिती है, इहदा कोई कारण जरूर है। ते राजा पुछन लगा, क्यों भाई, तू ये ढेरियां बनाईया ते तीन ढा दितियां, एक रहन दिती ते एक नू मत्था टेकिया, इसका की कारण है। ते बच्चा कहन लगा, राजन मैं अपना काम कर लिया, जो कुछ करना सी तू अपना कर लै, तू पुछ के की करेगा। राजा कहन लगा, वेख तू मेरा मुल खरीदी है, मैं तेनू मुल खरीदया, ते मेरा बचन तू मोड़ नहीं सकदा, तेनू दसना पवेगा कि ए तू तीन टेरियां ढा के एक रहन दिती है, इसका कारण की है। ए बच्चा कहन लगा, राजन मैं महापुरखां दी रसना तो बचन सुने हन कि जदों कोई मनुख संसार ते आउंदा है ना, जन्म लैंदा है, तां उस दे चार आश्रे हुंदे हन, चार आश्रे। सब तो पहला आश्रा हुंदा है माता पिता दा। माता पिता किसे भी मुसीबत तो, किसे भी पवजल तो, बच्चा अग नूं हथ पाण लगदा है, बच्चा थले डिगण लगदा है, बच्चा कोई होर खतरनाक काम करन लगदा है, माता पिता चुक के अपने गले नाल ला लैंदे हन, उन्हूं हर खतरे तो बचाउंदे हन माता पिता। पर पहली ढेरी मैं माता पिता दी ढा दित्ती, जिन्हां ने अपनी गरीबी दूर करन लई मैनूं तेरे अगे वेच दिता, ते दूसरा आसरा हुंदा है राजे दा। राजे दा धर्म हुंदा है अपनी प्रजा दी रक्षा करनी, अपनी प्रजा लई अपना बलिदान भी दे देना, खून दा आखरी कतरा भी प्रजा दे बचाउन लई ला देना, ए धर्मी राजियां दा कम है। ते तू ता अपनी औलाद लई मेरा बलिदान दे रहे हैं, तू मेरी क्या रक्षा करेगा, इसलिए मैं तेरा भी आसरा, तेरी भी तेरी ढा दित्ती। ते तीसरा आसरा हुंदा है देवतियां दा मनुख, ते देवता तां मेरे खून दा प्यासा है, तू बलिदान दे रहे हैं देवते दी मैनू, ते ओ मेरी की रक्षा करेगा, हुण एक ईश्वर दा आसरा दिया है,
एक भगवान का आसरा लिया, एक उस निरंकार वाहेगुरु का आसरा ले लिया। जो तुद भावे नानका साई गल चंगी, जो उसनू लगेगा जो उसनू पावे ओ मैं खिड़े मथे पाने नू मिठा करके मनांगा। मैं ता इस तेरी नू मथा टेकिया कि हुण तेरे बिना मेरा और कोई नहीं है। इसलिए एक तकिया भरोसा तेरे चरणा दा। एक तकिया भरोसा तेरे चरणा दा, होर सबे धाइयां ढेरियां। एक तकिया भरोसा तेरे चरणा दा, होर सबे धाइयां ढेरियां। हरे ने अवगुण रोम रोम विच मेरे जी, रोम विच मेरे जी। मंदे हां चंगे हां सतगुरु तेरे जी, गाइए हर जीते दिन राती। होर सबे ढाइयां ढेरियां, एक तकिया भरोसा तेरे चरणा दा, होर सबे ढाइयां ढेरियां। बचन सुने के छोटी जी अवस्था है इस बच्चे दी, और कितना सतपुरुष है, कितना ज्ञानवान है, जिन्ह ने एक ईश्वर का एक निरंकार का भरोसा लिया। असी सारी उम्र बीत जाती है, कोई ना कोई आसरे ही लभदे रहिंदे, और आसरे भी दुनियावी लभदे रहिंदे आ। भई फलाना बंदा मिल जावे तो मेरा काम हो जाएगा, ओ मिल जाए तो मेरा आ काम हो जाएगा। पर साडे अंदर कदी भी ऐसा प्यार नहीं जागया कि असी अपने मालिक कोल, अपने गुरु पिता कोल, अपने ईश्वर अगे जाके प्रार्थना करिए कि हे निरंकार, तू सारी सृष्टि दे कार्ज सवार रहे हैं, मेरे भी सवार। राजे ने जदों इस छोटे जे बच्चे दियां एडियां ज्ञान दियां बातां सुनियां तां मन विच सोचिया कि इसनू मरवा देवांगा, इता बलिदान दे देवांगा, ते फिर भी पता नहीं मेरे घर औलाद होवे जां ना होवे, ते जे हो पवे तां नालायक होवे जो मेरा नाम ही मिट्टी विच मिला देवे। ते क्यों ना हुण, क्योंकि मैं इसनू मुल खरीद लिया, ते क्यों ना इसे नू ही अपना पुत्र बना लवां। उच्चारण करो श्री। ऐसा ज्ञान होया उस राजे नू, उस बच्चे नू चुक के गल नाल ला लिया। अज तू तू मेरा सुपुत्र है, हुण मैं राज नहीं कर सकदा, हुण मेरा जी करदा मैं सारी जिंदगी उस परमेश्वर दी भक्ति करांगा, हुण राज गद्दी तू ही सामल। तां इतिहास विच लिखिया है कि इस बच्चे ने ऐसा धर्म दा राज कीता कि सारी प्रजा नूं ही ईश्वर दे नाल जोड़ दिता। तो जिहड़े अच्छे इंसान बन जांदे हन, यथा राजा तथा प्रजा, राजा चंगा होवे, सतपुरशी होवे, सत भावना वाला होवे, तां फिर प्रजा नूं ही सच दे नाल जोड़ सकदा है। इसलिए भाई असी गुरु वाले हाँ, जदों भी मंगीए अपने गुरु अगे अरदास करिया करिए, अपने गुरु अगे प्रार्थना करिया करिए कि एक तकिया भरोसा तेरिया चरणा दा, एक तकिया भरोसा तेरे चरणा दा, होर सबे धाइयां ढेरियां। एक तकिया भरोसा तेरे चरणा दा, होर सबे धाइयां ढेरियां।
सभ्य जी गाइया डेरिया और सभ्य जी गाइया डेरिया भरोसा तेरे चरना दा और सबे दाइयां डेरियां एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा और सबे दाइयां डेरियां सतनाम वाहे गुरु सतनाम वाहे गुरु सतनाम वाहे गुरु तेरे चरना दा और सबे दाइयां डेरियां एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा और सबे दाइयां डेरियां एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा और सबे दाइयां डेरियां एक तकिया भरोसा तेरे चरना दा और सबे दाइयां डेरियां
सतगुर मेरा बेमोहताज, सतगुर मेरा बेमोहताज, सतगुर मेरे सच्चा साज, सतगुर मेरे सच्चा साज, सतगुर मेरा सबस का दाता, सतगुर मेरा सबस का दाता, सतगुर मेरा पुरख विधाता, सतगुर मेरा पुरख विधाता, गुर जैसा नहीं को दे, गुर जैसा नहीं को दे, जिस मस्त जो पार सुलागा सतगुर मेरा सर्व प्रित पाले, सतगुर मेरा सर्व प्रित पाले, सतगुर मार्ज वाले, सतगुर मेरा मार्ज वाले, सतगुर मेरे की वडियाई, सतगुर मेरे की वडियाई, प्रगट भई है सबनी थाई, प्रगट भई है सबनी थाई, सबनी ताई गुर जैसा नहीं को दे, गुर जैसा नहीं को दे, जिस मस्तक पार सुलागा सेव, जिस मस्तक पाग सुलागा सेव, गुर जैसा
सतगुरु मेरा कार दीवान सतगुरु के हो सदबल प्रगट मार्ग जन कर दिखलाया कर दिखलाया गुर जैसा मस्तक पाग
सो लागा सेव। लग जा गले के फेर हसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा
Thank you.
राम कलि मैला तीजा नंद ओंकार सतगुर प्रसाद नंद पया मेरी माए सतगुरु सतगुरु का पाया से जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। Shiva.
Thank you.